Welcome back to my English channel English at Ease. This is class 10 English poem 9 Fog in your English reader book First Flight. Students, today I am going to teach you this beautiful poem and very short poem Fog. Children, this poem has no rhyming scheme. That means in this poem you will not get the rhyming words. Students, आपको इस पोएम में कोई राइमिंग वर्ड्स नहीं मिलने जा रहा है। जैसे कि अक्सर हम लोग पोएम जब पढ़ते हैं, क्या वो हिंदी हो या तो इंग्लिश हो, इसमें एक छंद होता है, एक रिदम होता है। जैसे कि लास्ट वर्ड्स ऑफ द सेंटेंस में आप देखोगे, लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो सेकेंड लाइन का लास्ट वर्ड के साथ मैच करता है, लेकिन आपको इस पोएम में ऐसा नहीं मिलने जा रहा है। जैसे कि आप देखो कम्स और फिट, ओके, देन लुकिंग, सिटी, हंचेस एंड ऑन। तो इसमें कोई मेल नहीं है, कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, इसलिए इस पोएम को हम लोग दिस पोएम हैज़ ए फ्री वर्ड्स, इसे हम लोग फ्री वर्ड्स पोएम कहेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये पोएम बहुत छोटा है, लेकिन इस पोएम के अंदर एक डीप मीनिंग है। ओके स्टूडेंट्स, आप फॉग के बारे में जानते हो। इस विंटर के मौसम में आपको तो अच्छा से पता होगा, सुबह सुबह जब निकलते हो चारों ओर आप देखोगे, लगता है धरती सफ़ेद चादर उड़े हुए है। द अर्थ कवर्स itself with the white blanket of the fog. फॉग मीन्स कुहासा। ऐसे कुहासा हम चारों ओर देखते हैं। विंटर में दिसंबर और जनवरी की मंथ हो तो आपको तो अच्छा से इसका महसूस अभी हो रहा होगा। ओके स्टूडेंट्स, आप देखते होंगे दिल्ली के रास्ते पर जितने व्हीकल्स है सब लाइट ऑन करके चलती है, विजिबिलिटी काफ़ी कम हो जाती है। ऐसे ही फॉग के बारे में तो आप अच्छा से जानते हो। हम पढ़ते हैं आज इस पोएम को, फॉग, रिटन बाय कार्ल सैंडबर्ग। ओके स्टूडेंट्स, द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट। पोएट कहते हैं जैसे कि कैट के बारे में आप जानते हो, जो हम लोग बाघ का मौसी कहते हैं इसे। इसका जो मूवमेंट है एक ऐसा है, धीरे धीरे ये कैट जब चलती है तो आपको एक उनका मोशन में एक रॉयल्टी नज़र आएगा और साइलेंट मोशन नज़र आएगा। मतलब कहीं कोई आवाज़ नहीं होता है। ऐसे ही पोएट ने तुलना किए हैं। पोएट ने कहा द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट। जैसे क्या कैट जिस तरह से चलती है, जिस तरह से घूमती है, ऐसे दबे पांव धीरे धीरे फॉग इस धरती पर हर जगह पर छा गया है, छा जाती है। मतलब इसके कोई आवाज़ नहीं होता है। कोई आवाज़ ऐसे आंधी तूफान जब आती है, बारिश होती है, तो इस प्रकृति में एक हलचल मच जाता है, एक आवाज़ आता है, रैटलिंग साउंड। आपने बारिश का आवाज़ तो सुना ही होगा, काफ़ी पोएम में भी सुना होगा, रेन ऑन द रूफ। लेकिन फॉग के बारे में पोएट कहते हैं, लेकिन देखो नेचर में फॉग जब आती है, चारों ओर फॉग छा गया है, लेकिन कहीं कोई आवाज़ नहीं है। बिल्ली की तरह, कैट की तरह दबे पांव, ये धुंध, ये कुहासा चारों ओर छा गया है। ऐसे ही इसका अप्रोचिंग स्टाइल जो है पोएट ने बताए हैं, कैट की तरह। It sits looking over harbor and city on silent haunches and then moves on. पोएट कहते हैं बहुत दबे पांव शहर में चारों ओर, बंदरगाह, हर जगह में जहाँ पर बड़े बड़े शिप जहाज आके रुकती है। इसके बारे में तो आप जानते हो, द प्लेस वेयर द शिप्स एंकर, ओके, दैट इज़ द बंदरगाह। ऐसे ही पोर्ट में, हार्बर पर, हर जगह में कभी देखते हैं सफ़ेद
कुहासा, सफ़ेद धुंध उन्हें नज़र आता है और ये चारों ओर बहुत शांति से, मतलब कोई आवाज़ नहीं है। नेचर में और भी बहुत सारा ऐसे ही हैपनिंग्स हम देखते हैं, जैसे क्या साइक्लोन, जैसे क्या सुनामी, जैसे क्या फ्लड, जैसे क्या विंड, तो सबका आवाज़ होता है, जैसे कि हैवी रेन, डाउनपोर। लेकिन फॉग का कोई आवाज़ नहीं है। इस पोएम का थीम यही है, साउंडलेस जस्ट लाइक कैट। कहते हैं चारों ओर शांति से देखती है, जैसे बिल्ली, जैसे एक कैट चुपचाप बैठी रहती है, चारों ओर देखती रहती है कहाँ उसका शिकार है। ऐसे ही पोएट की कल्पना है और कुछ समय के बाद चली भी जाती है। साइलेंट हॉन्चेस सिटिंग विथ कीन्स बेंट, जैसे आप कैट को देखे होंगे, घुटने को मोड़ कर बैठ जाता है और वो देखते रहता है। ऐसे आप डॉग को भी देखे होंगे। तो पोएट ने इस जगह पर कैट्स के साथ कंपैरिजन किए हैं, कैट्स की तरह, जैसे कि कैट्स है ये। बिल्ली भी ऐसा ही चुपचाप बैठी रहती है अपना घुटने मोड़ कर। ऐसे ही पोएट कहते हैं इस फॉग कैट की तरह चारों ओर देख रहा है और चुपचाप चली भी जाती है, इसे कोई भगाना नहीं पड़ता है। स्टूडेंट्स, दिस इज़ द पोएम। आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड। और चिल्ड्रेन, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पोएम का क्वेश्चन आंसर्स और अदर एक्सरसाइज आपको मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, बने रहिए मेरे साथ इस चैनल में, इसलिए आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ओके स्टूडेंट्स, गुड बाय।